सबसे पहले आप ये आवाज़ सुनिए। इस आवाज़ को दोस्तों हमिंग की आवाज़ बोलते हैं। ये एक प्रकार का नॉइज़ है जो कानों में दर्द जैसा महसूस कराता है और सुनने में बिल्कुल भी भद्दा सा लगता है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से जो हमिंग की आवाज़ आ रही है किसी भी होम थिएटर में कॉमन फॉल्ट है दोस्तों, कॉमन प्रॉब्लम है ये कि कोई भी होम थिएटर है उसमें जो 20-30 आईसी लगी हो या कोई और आईसी लगी हो उसमें इस तरह का फॉल्ट आता ही रहता है। तो मैंने आपको दिखाया कि किस तरह की हमिंग की आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में ये इस जो प्रॉब्लम है जो हमिंग की आवाज़ आ रही है उसको रिपेयर करके दिखाने वाला हूँ कि उस प्रॉब्लम को किस तरह से हम दूर कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, आईसी को चेक करते हैं। आईसी को चेक करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सप्लाई ऑन कर देना है। जैसे मैंने अभी आपको दिखाया कि होम थिएटर की सप्लाई मैंने ऑन कर रखा है और ऑन करने के बाद में उस होम थिएटर की जो पीसीबी है उस पीसीबी को सेफ्टी से अपने तरफ कर लेना है। उसके बाद में देखना है कि उसमें कितनी आईसी लगी है, जो कि 20-30 आईसी लगी रहती है उसमें। उस 20-30 आईसी में हमको क्या करना है कि जितनी भी आईसी लगी उसके पिन नंबर 1 को देखना है आपको। दोस्तों आप पिन नंबर 1 को आसानी से देख सकते हो। आप यूट्यूब पे वो आप गूगल पे सर्च करोगे और उसके पिन आउट देखोगे तो पिन आउट से आप पता लगा सकते हैं कौन सी पिन 1 नंबर होती है। उस 1 नंबर पिन पे मैं जैसे चेक कर रहा हूँ वैसे ही आप भी चेक कर सकते हो। अगर आप मैं बोल रहा हूँ वैसे ही चेक करोगे तो आपको उसका फॉल्ट नज़र आ जाएगा। तो देखिए दोस्तों मैं क्या करता हूँ, जो आईसी लगी है उसके पिन नंबर 1 पे इस तरह से एक लोहे का कुछ भी मेरे पास चिमटी है जो कि लोहे की है, तो उसको मैं पिन नंबर 1 पे टच करके दिखा रहा हूँ। टच करने पे जो आईसी चालू होगी मतलब ओके होगी उसमें हमिंग की आवाज़ आएगी, और अगर टच नहीं करेंगे तो हमिंग की आवाज़ नहीं आएगी। तो ये हो गया आईसी को सही है या ख़राब है उसको चेक करने का तरीका। तो दोस्तों मैं ये क्यों दिखा रहा हूँ, क्योंकि अगर आईसी ख़राब होगी दोस्तों तब भी ये हमिंग की आवाज़ आएगी, क्योंकि अगर ख़राब नहीं होगी तो और चालू होगी मतलब ओके होगी तो उसको टच करेंगे पिन नंबर 1 को तभी हमिंग की आवाज़ आएगी। तो इस तरह से हम पता कर सकते हैं कि कौन सी आईसी ख़राब है और कौन सी आईसी की वजह से हमिंग आ रही है। तो इस तरह से मैंने आईसी को चेक किया तो इस आईसी पे टच करने पे कोई भी हमिंग की आवाज़ नहीं आ रही थी। तो हमिंग की आवाज़ नहीं आ रही थी इसका मतलब मैंने इस आईसी को चेंज कर दिया है। अब चेंज करने के बाद में मैं फिर से आपको दिखाता हूँ कि इस आईसी को टच कर रहा हूँ तो ये हमिंग की आवाज़ आ रही है, ठीक है। और टच नहीं करता हूँ तो हमिंग की आवाज़ नहीं आती है। फिर दूसरी आईसी को चेक कर रहा हूँ, इसमें टच करता हूँ तो हमिंग की आवाज़ आ रही है, मतलब ये ओके। ये पहले इसमें टच करने पे हमिंग की आवाज़ नहीं आ रही थी, अब ये आ रही है। मतलब हमारी जो आईसी ख़राब थी इसकी वजह से जो नॉइज़ है वो आ रही थी साउंड के अंदर, और स्पीकर मतलब लगातार हमिंग की आवाज़ दे रहा था। तो इस तरह से इस होम थिएटर को रिपेयर कर सकते हैं, उस नॉइज़ को दूर कर सकते हैं। तो दोस्तों अच्छा लगा होगा आपको ये वीडियो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।